जैसे कि आप टाइटल में देख सकते हैं एसएफएक्स और साउंड इफेक्ट्स की मैंने जो जिप है वो अपलोड कर ली है। तो वहाँ से आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं, जो कि सारे के सारे बिग यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं, जैसे कि रियल सी ट्वाइंस, बाम और बहुत से भी कई सारे यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये डाउनलोड कर लीजिएगा और किसी कॉपीराइट स्ट्राइक के आप इसे अपनी वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वाचिंग, लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल।